तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। तो मेरे पास आज हीरो की डुएट स्कूटी है और जिसमें प्रॉब्लम है इंजन साउंड की प्रॉब्लम है। इंजन जो बहुत ज़्यादा इसका आवाज़ करता है। तो मैं आपको सबसे पहले जो इंजन चालू करके सुनाता हूँ, इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। आप लोग इसकी आवाज़ सुनो। और ये टोटल चली हुई है हमारी स्कूटी 27,139 किलोमीटर है और इसके इंजन में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। मैं बाइक को स्टार्ट करके आप लोगों को सुनाता हूँ। तो आप लोगों ने सुना इसमें कितनी भयंकर आवाज आ रही है। बहुत ज्यादा इसके इंजन में आवाज आ रही है। खच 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 खट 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 बहुत तरीके से आवाज आ रही है। तो क्या करेंगे, इसके इंजन को पूरा उतारेंगे बाहर और एक एक चीज चेक करेंगे। तो इसके इंजन को कंप्लीट खोलते हैं, बॉडी और इंजन को दोनों को करते हैं अलग। तो चलो फटाफट से इंजन को अलग करते हैं, उसके बाद आप लोगों को आगे का दिखाते हैं। तो स्कूटी की बॉडी यहाँ पे रखी हुई है, इंजन अलग हो चुका है, बॉडी अलग हो चुकी है। ये बॉडी पूरी स्कूटी की, और जो इंजन हमारा यहाँ पे ये रखा हुआ है इसका इंजन। तो इंजन में ये हमको प्रॉब्लम देखना, क्योंकि बहुत ज़्यादा आप लोगों ने आवाज़ तो सुना होगा, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी खट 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 की। तो इसी को हम चेक करेंगे। तो खराब क्या है वो बताएंगे आप लोगों को। तो सबसे पहले जो हम इसका हेड का टापा खोलते हैं, दो स्क्रू खोलते हैं, इसका हेड का टापा को निकालते हैं बाहर। कंप्लीट जो हमारा हेड का टापा, यहाँ से दो बोल्ट खोल दिया तो हेड का टापा ये देखो ये निकल गया। अब इसको रखते हैं हम साइड में। अब इसके बाद इसकी प्रॉब्लम बताते हैं आखिर आवाज़ क्यों कर रही थी। तो यहाँ से सबसे पहले इसका रॉकर चेक करते हैं। तो एक रॉकर ये वाला ढीला है, नीचे वाला ढीला है, ऊपर वाला ज़्यादा टाइट है। ये वाला तो ढीला है और जो ऊपर वाला ये देखो बहुत ज़्यादा टाइट है, ये वाला बहुत ज़्यादा टाइट है। तो अब इसकी टाइमिंग के बारे में बात करते हैं। टाइमिंग चेन पहले चेक करते हैं, टाइमिंग चेन अच्छी है या खराब है। तो टाइमिंग चेन चेक करने के लिए यहाँ से पहले रबर निकालते हैं। इस जगह पे एक रबर होती है, ये निकालेंगे। अब इसके बाद इसके कार्बेटर के दो बोल्ट खोलेंगे, कार्बेटर बिल्कुल अलग करेंगे। तो चलो फटाफट से कार्बेटर और ये जो प्लास्टिक लगी हुई है और जो फिल्टर है सब कुछ खोल के अलग करते हैं पहले। तो यहाँ से हमने इसकी बॉडी जो खोल दी है, ये फाइबर खोल दिया, ये वाला फाइबर हमने खोल दिया है। अब इसका जो मैग्नेट यहाँ से दिखने लगा है, अब इसका कार्बेटर यहाँ पे है, खोल दिया। अब इसके बाद ये वाला जो पाइप रहता है, ये वाला एल पाइप, इसको भी हमने खोल दिया है। अब मैं आपको फाइनली जो इसकी टाइमिंग चेन कैसे चेक करना है वो बताता हूँ। तो टाइमिंग चेन चेक करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, देखो ये रॉकर तो ज़्यादा टाइट ही है और यहाँ पे एक पैकिंग लगी होती है कार्बेटर में। ये देखो ये ओरिंग जो है, ये ओरिंग खराब हो चुकी है। ये देखो ये ओरिंग खराब हो चुकी है, तो ये ओरिंग को हमको डालना पड़ेगा नया। तो चलो मैं बता देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे ये रहती है ओरिंग, ये इस जगह पे ओरिंग रहती है, यहीं पे हमारा कार्बोरेटर लगा रहता है। तो अब हम मेन पॉइंट पे आते हैं। मेन पॉइंट हमारा टाइमिंग चेन चेक करना है। तो दो बोल्ट खोलते हैं 10 नंबर के, यहाँ से इसका टेंशनर बाहर निकालते हैं कंप्लीट। तो यहाँ से हमारे दो बोल्ट खुल गए, ये देखो टेंशनर के। अब इसका जो टेंशनर है ये देखो पूरा इस तरीके से घुमा देंगे तो ये बाहर आ जाएगा। ये देखो बाहर आ गया। इसमें तो जुगाड़ लगा हुआ है भाई, ये देखो इसका टाइमिंग चेन में जुगाड़ लगा हुआ है। तो इसको सबसे पहले आप लोगों को निकाल के दिखाता हूँ ये क्या है, ये बताता हूँ आप लोगों को। क्योंकि किसी भाई ने इसमें जुगाड़ जो लगा के रखा है, ये देखो ये जुगाड़ लगा के रखा है और इसके जो टाइमिंग चेन यहाँ पे लगी हुई है। तो ये सबसे पहले निकालते हैं, इसका जो जुगाड़ है जुगाड़ निकालते हैं। ये देखो इस तरीके से पेचकस से इसको निकाल के पहले अलग करते हैं। यहाँ पे देखो ये जुगाड़ निकल गया। ये देखो ये क्या है, ये आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना ये क्या। और इसके अंदर एक बोल्ट भी लगा हुआ है, ये देखो आप लोगों को दिख रहा होगा, ये बोल्ट भी लगा हुआ है। ये देखो ये बोल्ट आप लोगों को दिख रहा होगा। ये देखो इसके अंदर बोल्ट भी एक है। और ये क्या है ये आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना ये क्या है। जो इसमें जुगाड़ लगा था ये क्या है, आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना। इसका ये बोल्ट है, इसके टेंशनर जो है चेक करते हैं खराब है या बढ़िया। तो सबसे पहले टेंशनर को ही चेक कर लेते हैं हम। यहाँ से ये स्क्रू को खोलते हैं, ये देखो ये स्क्रू को खोलते हैं। स्क्रू खुल गया। अब पेचकस लेते हैं पतला, और पतले पेचकस से पहले इसका टेंशनर चेक करते हैं सही है या खराब है। तो यहाँ से देखो ये टेंशनर जो खराब हो चुका है, ये देखो इसमें कोई टेंशन नहीं, जो हमारी स्प्रिंग रहती है, जो हमारी स्प्रिंग काम करती है वो स्प्रिंग इसकी खराब हो चुकी है। ये देखो जरा से भी कुछ नहीं काम कर रहा है, जबकि इसको हम जैसे ही छोड़ते हैं वैसे ही आगे चले जाना चाहिए और पीछे लें तो पीछे आ जाना चाहिए। तो इसका टेंशनर जो बिल्कुल खराब हो चुका है, तो टेंशनर नया डालेंगे। उससे पहले इससे टाइमिंग चेन चेक कर लेंगे। इसी से हमको टाइमिंग चेन चेक कर लेना। आगे बढ़ा दिया इसको। अब यहाँ से हम टाइमिंग चेन चेक करते हैं। देखो अब इस जगह पे लगाएंगे, ये देखो पूरा बैठ जा रहा है। ये देखो टेंशनर मैंने आगे लिया, ये देखो दबा रहा हूँ पीछे नहीं जा रहा है। ये देखो अब इसको बैठाएंगे, ये पूरा नहीं बैठना चाहिए। ये देखो ये बैठ जाता है तो इसकी टाइमिंग चेन खराब हो चुकी है।
तो टाइमिंग चेन डालना पड़ जाएगा नया, और नई जो हमारी टेंशनर है वो भी डालनी पड़ेगी। ये देखो टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा लूज है, इस जगह से तो और ज़्यादा लूज है। ये देखो, ये देखो, ये तो टाइमिंग चेन इसकी हमको करना पड़ेगा चेंज, पड़ ही जाएगा चेंज, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ थी। और टेंशनर तो ये जो बिल्कुल ख़राब हो चुका है, तो इसको भी नया डालेंगे। और इसकी टाइमिंग चेन चलो फटाफट से चेंज करते हैं, और क्या प्रॉब्लम वो देखते हैं। तो ये जुगाड़ क्या है ये आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना, और इसको लगाया क्यों था ये बताता हूँ आप लोगों को। तो ये हमारा टेंशनर, इसके ऊपर जो हम इस तरीके से यहाँ पे देखो, ये टेंशनर इस तरीके से लगा दिया था किसी ने, ताकि जो हमारी टाइमिंग चेन है वो टाइट हो जाए और आवाज़ ना करे, बस इसीलिए लगा रहता है। ये क्या है मुझे कमेंट्स करके आप लोग बताना। तो इसकी टाइमिंग चेन सबसे पहले चेंज करते हैं, क्योंकि इसकी टाइमिंग चेन की आवाज़ है। और जो हमारे रॉकर है, रॉकर तो हम बाहर से ही टाइट कर देंगे, इसकी टाइमिंग चेन जरूरी है चेंज करना। तो चलो चेंज कैसे करना वो आप लोगों को आगे बताते हैं वीडियो में फटाफट से। तो इसका जो क्लच कवर है, क्लच कवर कंप्लीट खोलते हैं बाहर, और इसका एयर फिल्टर का बॉक्स निकालते हैं बाहर। तो क्लच कवर एयर फिल्टर का बॉक्स दोनों कंप्लीट बाहर निकालते हैं। तो क्लच कवर कंप्लीट हमारा बाहर निकल चुका है, एयर फिल्टर बॉक्स भी हमने निकाल दी। ये इसका क्लच कवर, और इसका जो ये वाला पार्ट से गिर गया था तो ये यहाँ पे है। अब इसको खोलते हैं। तो ये खोलने के लिए ये वाला हमारे को यहाँ पे जो फैन लगा होता है, फैन को खोलने के लिए यहाँ पे इसको कैसे खोलना है ये आप लोगों को मैं आगे बताऊंगा। पहले मैं इसको लूज कर लेता हूँ। ये देखो, ये जो प्लग पाना है, एक्टिवा का ही प्लग पाना है, इसको यहाँ पे सेट करना है, यहाँ पे, और ये वाले दांते में फंसा देना इस तरीके से, स्टैंड वाले और दांते में दोनों में फंसा के 22 नंबर का पाना ले लेना, ऐसे फंसा देना। ये देखो इस तरीके से मैंने इसको इसके गेयर में फंसा दिया, 22 नंबर का पाना लेके इसको ऐसा करके खोल लेना। ये देखो बिल्कुल आराम से खुल जाएगा। अब इसके बाद ये बोल्ट को निकालना है बाहर। तो चलो ये बोल्ट को निकालते हैं बाहर। अब इसके जो जस्ट अंदर ना एक वाइसर होगा, और जो हमारा एक रैचिट होगा, ये जो किक का रैचिट है इस। अब इसके बाद इसका फैन कंप्लीट निकालते हैं। ये वाला गियर बाहर, तो ये वाला गियर निकल गया। अब इसका जो बेल्ट है, बेल्ट अलग करते हैं। बेल्ट अलग करने के बाद अब इसको पूरा कंप्लीट बाहर निकाल लेते हैं ऐसे, इस तरीके से। और यहाँ पे एक बुश लगा रहता है, ये देखो इस तरीके से इसको बाहर निकालिए। ये बुश को भी निकाल लेंगे। ये देखो अब इसको हम रखते हैं साइड में, बुश को भी रखते हैं साइड में। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है टाइमिंग चेन चेंज करने के लिए वो बताता हूँ आगे। क्रैंक वाला लॉक, ये वाला लॉक निकालना है। तो चलो लॉक को निकालते हैं बाहर। तो लॉक को निकालते हैं बाहर। तो लॉक हमारा निकल गया कंप्लीट बाहर। ये देखो लॉक निकल गया बाहर। ये इसको रखते हैं साइड में। अब इसके बाद इसकी जो ऑयल सील होती है वो कैसे निकाला है वो बताता हूँ। ये पेचकस ले लेना, और ऐसे पकड़ के बाहर की तरफ खींचोगे तो ये ऑयल सील निकल जाएगी। ये देखो ये ऑयल सील इस तरीके से निकाल लेना है। ये देखो ये ऑयल सील है, तो इसको निकाल लेना है। अब इसके बाद में निकालना इसकी टाइमिंग चेन कैसे वो बताता हूँ आप लोगों को। तो टाइमिंग चेन निकालने के लिए यहाँ पे टाइमिंग चेन क्रैंक गलारी में फंसी रहती है। तो ये दो बोल्ट खोलेंगे ऊपर वाले सबसे पहले 8 नंबर के। तो ये दोनों बोल्ट हमारे खुल गए। अब इसके बाद इसकी टाइमिंग चेन निकालते हैं बाहर। तो पहले इस पॉकेट निकालते हैं। ये देखो दोनों बोल्ट खुल गए। इसका टी, ये देखो टाइमिंग चेन का टी देख लो आप लोग। तो टाइमिंग चेन का टी चेम्बर के बिल्कुल सामने है। और जो मैग्नेट की तरफ दिखाता हूँ आप लोगों को, तो मैग्नेट की जो टी है, मैग्नेट की टी जो है मैंने वो मैच कर ली है। ये देखो ये यहाँ से ये मैग्नेट की टी यहाँ पे, ये थोड़ा सा और, बस थोड़ा सा और पीछे चला जाता है। तो ये हम यहाँ पे छोड़ देंगे बस। अब इसकी टी देखो यहाँ पे हमने चेम्बर के सामने मैच कर लिया है, और यहाँ का भी टी मैच कर लिया है मैग्नेट का। तो अब हमको टी मैच नहीं करना पड़ेगा, ऐसे निकाल लेना, और बस ऐसे निकाल के और सेम ऐसे ही इस पॉकेट लगा देना है। तो मैं बताऊंगा आप लोगों को आगे। इसकी इस पॉकेट निकालते हैं। अब इसकी टाइमिंग चेन निकालते हैं बाहर, कैसे निकालना वो बताते हैं आप लोगों को। तो ये टाइमिंग चेन निकालने के लिए थोड़ा टफ है, मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे निकालना है। तो ये जो टाइमिंग चेन है, ये देखो ये टाइमिंग चेन है, और पतला पेचकस लेके यहाँ क्रैंक की गलारी में हल्के हल्के से इसको बाहर निकालेंगे ऐसे, इस तरीके से बाहर निकालेंगे। तो ये आराम से जो टाइमिंग चेन बाहर निकल जाएगी, निकल ही जाएगी। ये मत सोचना आप लोगों को इंजन खोलना पड़ेगा, पूरा नहीं खोलना पड़ेगा। ये टाइमिंग चेन यहीं से निकलेगी। तो यहीं से निकाल लेना ऐसे पेचकस से, ऐसे बाहर की तरफ जो गलारी होती है, गलारी में टाइमिंग चेन फंसी रहती है। तो पतले पेचकस से ऊपर की तरफ उठा के और इसको बाहर की तरफ खींचना है, और ये निकल जाएगी। तो यहाँ से देखो टाइमिंग चेन निकल गई। ये देखो वैसा ही निकली है जैसे मैंने निकाल रहा था, जैसे मैं वैसा ही निकाल लेना आप लोगों को, तो ये निकल जाएगा। अब इसकी टाइमिंग चेन को यहाँ से हल्के हल्के से बाहर लेते हैं। पतले पेचकस से निकाला है मैंने इसकी टाइमिंग चेन इस गलारी से, जो क्रैंक वाली गलारी होती है। तो अब इसकी टाइमिंग चेन को कंप्लीट बाहर निकालते हैं। वो कैसे निकलेगी, तो वो भी नीचे की ही साइड से खींचोगे ऐसे, इस तरीके से। ये देखो इस तरीके से खींच के ये पूरी चेन बाहर निकाल लेना है। तो ये हमारी जो टाइमिंग चेन ये कंप्लीट निकल गई है। ये देखो ये कंप्लीट निकल चुकी है टाइमिंग चेन। तो टाइमिंग चेन को करते हैं चेंज, फटाफट से नई लेते हैं और फिटिंग करते हैं। तो ये है मेरी टाइमिंग चेन नई, ये
जो हीरो की जेन्युइन पार्ट्स है माइस्ट्रो और ड्यूट में दोनों स्कूटी में लग जाएगी। और इसकी एमआरपी की बात करूँ तो एमआरपी मैं जहां से लेके आया हूँ टाइमिंग चैन, उसने एमआरपी पहले ही फाड़ दिया था, तो मैं इसके कहीं पे भी आप लोगों को टाइमिंग चैन की प्राइस जो है वो बता दूंगा। आप लोग कोई फिक्र ना करो, मैं सारी डिटेल आप लोगों को दूंगा। तो फटाफट से फाड़ते हैं और टाइमिंग चैन को निकालते हैं बाहर यहाँ से। तो अब टाइमिंग चैन को फटाफट से फिटिंग करते हैं। एक लेना है लोहे की तार, ये देखो मैंने ले ली है। ये देखो ये लोहे की तार मैंने इतनी लंबी ले ली है। अब इसको इसको क्या करना है, ये जो तार है लोहे की, इसको यहाँ से डालना है और क्रैंक के पास निकालना है। क्रैंक के पास, गलारी के पास निकालना है। ये देखो निकल गई। ये देखो अब इसी में हमारी टाइमिंग चैन फंसेगी और ऊपर जाएगी। तो चलो टाइमिंग चैन लेते हैं और टाइमिंग चैन इसमें फंसाते हैं और ऊपर की तरफ खींचते हैं। धीरे धीरे करके टाइमिंग चैन ऊपर लेके जाते हैं। ये हमारी टाइमिंग चैन है, तो नई वाली टाइमिंग चैन है। तो इसको इसमें फिटिंग, ये देखो इसमें फंसा लेंगे, जो हमारी लोहे की तार है उसमें फंसा लेंगे ऐसे करके। और उसके बाद धीरे धीरे ऊपर की साइड में खींचेंगे। तो यहाँ से जो हमारी टाइमिंग चैन देखो फंस गई है, मैंने फंसा लिया। वही जो मैंने रॉड लोहे का लिया था उसी से पकड़ के खींच रहा हूँ मैं। और टाइमिंग चैन इधर हाथ से ऊपर की तरफ ठेल रहा हूँ। ये देखो इस तरीके से ऊपर की तरफ ठेलते चले जाना है। और जो वायर हमारी फंसी हुई है टाइमिंग चैन में, उसको खींचते जाना है। तो वहां पे हमारी लोहे की तार फंसी हुई है टाइमिंग चैन में, वो खींच रही है। और यहाँ से हम इसको छुड़ाते चले जाएंगे टाइमिंग चैन को, और ये ऊपर खींचती चली जाएगी। तो यहाँ से हमारी टाइमिंग चैन देखो इतनी बैठ गई। ये देखो वायर में, ये देखो फंसी हुई है। ये देखो टाइमिंग चैन हमारी जो लोहे की तार मैंने फंसाया था वो फंसी हुई है, उसी से हमको पकड़ के खींच लेना है। अब इसके बाद इसको थोड़ा सा और ऊपर लेंगे, ये इस तरह थोड़ा सा और ऊपर लेके अब जो क्रैंक वाली गलारी है उसमें बैठा देंगे। ये देखो टाइमिंग चैन को, टाइमिंग चैन ये तो क्रैंक वाली गलारी में इसको बैठा देना। ये देखो यहाँ से ये बिल्कुल आराम से बैठ जाएगी। पतला पेचकस से बैठाओ या उंगली से आप भी बैठा सकते हो। ये देखो मैं बैठाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये बैठ जाएगी बिल्कुल आराम से। तो यहाँ पे ऊपर बैठ गई है। ये देखो अब नीचे बैठा लेता हूँ। ये देखो हमारी टाइमिंग चैन क्रैंक वाली गलारी में बैठ चुकी है। ये देखो बैठ चुकी है। अब टाइमिंग चैन को खींचना नहीं है, क्रैंक को घुमाना नहीं है, टाइमिंग उसी पे रखना है जहां पे हमने इसकी चैन निकाली थी। क्रैंक को बिल्कुल नहीं घुमाना, जरा से भी नहीं घुमाना, वरना आपकी टाइमिंग आउट हो जाएगी। और टाइमिंग की जो हमारी टाइमिंग चैन है वो आउट हो जाएगी। और उसके बाद आपके वाल जो है वाल बैंड हो जाएंगे। तो क्रैंक को जरा से भी नहीं घुमाना, जहां पे हमारा मैग्नेट रुका हुआ है वहीं पे इसको रोके रहना है। अब ये टाइमिंग चैन हमारी बैठ गई है। नीचे वाली जो गलारी थी उसमें हमने बैठा दिया क्रैंक वाली में। अब ये जो केम शाफ्ट है ऐसा फ्री रहना चाहिए। और ये जो डॉट दिख रहा है, डॉट ऊपर रखना है आप लोगों को। इसके बाद इसका लेना है जो हमारी स्पॉकेट है, स्पॉकेट लेना है। तो ये है इसकी स्पॉकेट, ये डॉट आप लोग देख सकते हो। और एक डॉट यहाँ पे केम शाफ्ट में देखो, ये ऊपर की साइड में, और इसको भी ऐसे लगाना ऊपर की साइड में। यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 1 है, तो 1 इधर रखना है, 2 इस साइड में रखना है। ये देखो मैं जैसे लगा के दिखा रहा हूँ आप लोगों को, सेम उसी तरीके से लगा लेना। ये देखो इसको यहाँ से, और केम शाफ्ट जरूर देख लेना, आपका केम शाफ्ट घूमना चाहिए। अगर जाम है तो इसको केम शाफ्ट का जो डॉट है वो ऊपर रखोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी लगाने के टाइम पे टाइमिंग चैन और टाइमिंग जो हमारी स्पॉकेट है वो। तो केम शाफ्ट को आपका जो पॉइंट है, पॉइंट ऊपर रखना है। और जो हमारी गलारी है, जो हमारी स्पॉकेट है, स्पॉकेट का भी पीछे की तरफ आप देखोगे तो केम शाफ्ट है जैसे बना रहेगा, मार्का आ जाता है, उसी तरीके से बैठा लेना है। तो हमने क्रैंक को बिल्कुल नहीं घुमाया है, जहां से हमने इसकी स्पॉकेट निकाला था वहीं पे इसकी स्पॉकेट फिट कर देंगे। ये देखो जैसे निकाला था सेम वैसे इसकी टाइमिंग मैच कर दी है। ये देखो टाइमिंग मैच हो गई है, जो हमने निकाला था जब भी ऐसे ही थी टाइमिंग इसकी। और अब हम लगाने के टाइम पे भी ऐसे ही सेम लगा देंगे। तो हमारी टाइमिंग जो मैच है, तो हमको इसका मैग्नेट वगैरह टी वगैरह नहीं मैच कराना पड़ेगा। बस इसका रॉकर टाइट करते हैं, फटाफट से रॉकर टाइट करते हैं। रॉकर एक लूज है एक टाइट है, और इसके दोनों बोल्ट लगा के इसको कंप्लीट टाइट कर देते हैं। टाइमिंग जो हमारा स्पॉकेट और ये देखो मैग्नेट वहीं पे जरा सा भी नहीं घूमा है। तो फटाफट से हम बोल्ट लगाते हैं और बोल्ट को कंप्लीट टाइट करते हैं। तो ये 2 बोल्ट है 8 नंबर के जो हमारे इस पॉकेट के हैं, और कैम शाफ्ट मिला के इसको टाइट कर देना। तो चलो फटाफट से दोनों बोल्ट को टाइट कर लेते हैं और जिसका रॉकर को सेट करते हैं। यहाँ पे देखो हमारे दोनों बोल्ट हो गए टाइट, टाइमिंग चैन के दोनों बोल्ट हमारे इस पॉकेट के हो गए टाइट। इसके बाद इसके जो रॉकर है वो भी सेट हो गए हैं। दोनों में हल्की सी प्ले छोड़ा है, ये देखो दोनों में हल्की प्ले, फुल नहीं टाइट कर देना। अब इसके बाद जो बचता है इसका, ये देखो इससे सेट किया है हमने इसका रॉकर, ये पाने से रॉकर सेट किया। अब इसके बाद इसका जो बचता है टापा, तो टापा को फिटिंग करते हैं। उससे पहले लेते हैं इसका टाइमिंग टेंशनर। ये है हमारा नया टाइमिंग टेंशनर और ये है पुराना। तो ये देखो ये किस बाइक का, ये बताता हूँ आप लोगों को। तो ये होंडा साइन का है, ये होंडा साइन का है, इसका मिला नहीं तो होंडा साइन और स्कूटी का दोनों सेम है, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। आप बिंदास होंडा साइन का लगा सकते हो इस स्कूटी में। ये देखो
पूरा दोनों सेम है, कोई फर्क नहीं है, कोई डिफरेंट नहीं है। तो ये होंडा शाइन बाइक का जो मैं लगा रहा हूँ, और ये कोई प्रॉब्लम नहीं, आप बिंदास लगा सकते हो, क्योंकि मुझे ड्यूट का मिला नहीं था तो मैं होंडा शाइन का ही लगाऊंगा। तो फटाफट से इसको लगाते हैं। तो इसको पहले से देखो टाइट कर लिया, अब इसको छोड़ देंगे। ये देखो प्रॉपर काम कर रहा है टेंशनर हमारा। तो इसको फटाफट से टाइट करते हैं यहाँ से, और इसके बाद इसको पहले टेंशनर को फिटिंग करते हैं। तो यहाँ से इसको पहले टाइट कर लिया इतना। अब इसके बाद इसका जो लॉक था, ये लॉक ये वाला ये यहाँ पे फंसा लेंगे और इसको लॉक कर देंगे, यहीं पे आगे ना निकल जाए। इस तरीके से इसको लॉक कर दिया। अब इसको कंप्लीट लगाते हैं और इसको टाइट करते हैं। ये देखो अब यहाँ पे पैकिंग लगी हुई है, ये देखो ये पैकिंग लगी हुई है। अब इसको लगा के 2 बोल्ट इसके जो 10 नंबर के थे वो लगा के इसको कंप्लीट हम टाइट कर लेते हैं। तो टेंशनर बैठाते हैं, ये देखो इस तरीके से बैठा लेना है। अब इसके बाद 10 नंबर के इसके 2 बोल्ट होंगे, वो लगा के इसको कंप्लीट टेंशनर को टाइट कर देना है। हमारा टेंशनर हो गया टाइट। अब इसके बाद ये देखो 10 नंबर के 2 बोल्ट टाइट कर दिया। अब इसके लॉक को निकाल लेते हैं, प्लास से पकड़ के खींच लेते हैं और लॉक को निकाल देते हैं बाहर। तो इस तरीके से खींच के लॉक को निकाल देना है बाहर। अब इसके बाद इसके टाइमिंग जो हमारा टेंशनर उसको छुड़ा देना पतले पेचकस से, ये देखो ऐसे छुड़ा देना है। ये देखो छूट गया, ये देखो प्रॉपर जो टेंशनर काम कर रहा है, ये देखो रिटर्न भी आ रहा है, प्रॉपर स्प्रिंग जो इसकी काम कर रही। तो यहाँ का हमारा टेंशनर लग चुका है। इसके बाद जो लगाते हैं इसका जो एक स्क्रू रहता है इसके ऊपर, ये वाला स्क्रू लगा के यहाँ से इसको कंप्लीट टाइट कर लेते हैं, फुल टाइट कर देते हैं। उसके बाद इसका सारा सामान फिटिंग करते हैं। तो चलो फटाफट से फिटिंग कर देते हैं। ये हमारा सामान है, जो ये हमारा पेचकस से इसको कंप्लीट फिटिंग कर देते हैं। अब हमारा जो बचा कंप्लीट टापा और जो इसका प्लास्टिक वाला था, ये सारा टापा वगैरह फिटिंग करते हैं और इसका क्लच वगैरह सब कुछ फिटिंग करते हैं। तो चलो फटाफट से टापा वगैरह सब कुछ फिटिंग कर लेते हैं इसको। तो इसका सारा सामान फिटिंग हो चुका है, टापा वगैरह। अब इसके बाद इसकी रिंग यहाँ से जो टूटी निकली थी, ये वाली, और जो हमारी ओरिंग है, ओरिंग लगा के इसका कार्बोरेटर लगा के कंप्लीट करते हैं। तो चलो कार्बोरेटर यहाँ पे रखा है, लगा के कंप्लीट कार्बोरेटर करते हैं। तो कार्बोरेटर भी हमारा लग चुका है। बचा इसका क्लच, तो क्लच कंप्लीट फिटिंग करते हैं। चलो फटाफट से क्लच को फिटिंग करते हैं। और इसकी जो ऑयल सील है वो ऑयल सील आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखो ये ऑयल सील है इसकी, ये जो पुरानी वाली है, और अब नई वाली आप लोगों को दिखाते हैं। और ये हमारी नई, तो इसको खोलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखो ये होंडा एक्टिवा की है, लग जाएगी तो लगाएंगे। ये देखो क्योंकि ये हमको नहीं मिली थी, थोड़ा इसमें फर्क है। बाकी ये दिख तो सेम रही है, बस इसमें थोड़ा सा फर्क है। ये जो खांचा इसमें दी, ये देखो ये प्लेन है, ये देखो ये प्लेन है, और यहाँ पे इसमें डॉट है। ये एक्टिवा की है और ये हमारी डुएट की है। तो कोशिश करते हैं, देखते हैं लगा के बैठेगी तो ठीक है, वरना हम पुरानी वाली लगाएंगे। क्योंकि मुझे जो डुएट की थी वो नहीं मिली थी, उसको हम बाद में जब मेरे पास आ जाएगी तो हम इसको चेंज कर देंगे। अभी फिलहाल देखते हैं लगा के, लग जाएगी तो ठीक है यहाँ पे, और अगर नहीं लगेगी तो इसको निकालना पड़ेगा। ये देखो नहीं लगी तो इसको हमको निकालना पड़ा। ये एक्टिवा की है, ये नहीं लगेगी। इसमें जो डॉट है वो डॉट के वजह से ये नहीं लग रही है। तो पुरानी वाली लेते हैं, पुरानी वाली को क्लीन करके लगाते हैं। जब मेरे पास आ जाएगी तो मैं इसको कर दूंगा चेंज, नई ऑयल सील डाल दूंगा। तो चलो फटाफट से ऑयल सील जो फिटिंग करते हैं हम क्रैंक वाली शाफ्ट में। तो ये जो ऑयल सील है, ये वाली ऑयल सील और ये ऑयल सील में फर्क दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखो ये डॉट आप लोगों को दिख रहा होगा इसमें, ये प्लेन है तो इसीलिए वो नहीं बैठ रही। तो हमको लाना पड़ेगा नई, क्योंकि ये मुझे मिली नहीं थी, नहीं मिल रही थी। मैंने बहुत कोशिश की, नहीं मिली, तो मुझे पुरानी ही लगाना पड़ा। तो हम जब मेरे पास आ जाएगी तो हम नई लगा देंगे इसमें ऑयल सील। तो अब इसको इस पुरानी वाली को फिटिंग कर लेते हैं। तो पुरानी वाली हमारी फिटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद इसका लॉक बचता है, ये लॉक। तो यहाँ पे लॉक लगा के कंप्लीट फिटिंग करते हैं लॉक को। लॉक हमारा लग चुका है, ये देखो लॉक हमारा लग चुका है। अब इसके बाद बचा इसका जो ये वाला पार्ट्स लगाते हैं। तो ये वाला पार्ट्स ऐसे लगाना है, इस तरीके से लगाना है। देखो इस तरीके से यहाँ पे ये वाला जो खांचा है, ये अंदर के साइड में आएगा। इस तरीके से इसको लगा देना है। ये बैठ गया। अब इसके ऊपर एक बुश है, बुश में ऑयल जरा से भी नहीं लगाना। मैं ऑयल पूरा क्लीन करता हूँ पहले, क्योंकि इसमें ऑयल लगाओगे यहाँ पे हमारा इसी बुश में हमारा बेल्ट चलता है। तो ऑयल अगर लग जाएगा तो बेल्ट हमारा स्लिप मारने लग जाएगा। तो आपको ये बुश में ऑयल बिल्कुल नहीं लगाना है। तो यहाँ पे आप बुश को सेट कर दिया। अब इसके बाद में इसका ये बेल्ट है, बेल्ट को पकड़ के बाहर की तरफ खींच देना है। खींच दोगे तो ये आराम से बैठ जाएगा। ये देखो ऐसे नहीं बैठेगा, बेल्ट छोटा पड़ेगा। अगर आप खींच दोगे तो ये बेल्ट बैठ जाएगा। चलो फटाफट से खींच के इसको बाहर खींचता हूँ, उसके बाद बैठा देता हूँ। तो यहाँ से देखो ये देखो ये बैठ गया। इसको बाहर की तरफ खींचा तो ये बढ़ गया, बैठ गया। यहाँ पे बुश में बैठा देना, बुश में बैठा है। अब इसके बाद इसका ये वाला पार्ट्स लगाते हैं यहाँ पे, इस जगह पे ये खांचे में बैठ जाएगा। ये देखो क्रैंक वाले खांचे में बैठ गया। अब इसके बाद इसकी जाली लगाते हैं, ये हमारी जो जाली है फैन है। अब इसके ऊपर एक रैचिट लगाते हैं, रैचिट दिखाता हूँ। ये रैचिट में खांचे हैं तो क्रैंक में भी खांचे हैं। अब इसको पकड़े रहना है, ये देखो ये निकल जाएगा, इसको पकड़ के रखना है।
जब आप खांचे में बैठा दोगे रेचिट को, उसको पकड़ के रखना, उसके बाद लगाना है वाइसर, और वाइसर लगा के इसका जो 22 नंबर का बोल्ट है वो लगा के इसको फंसा देना। ये देखो इस तरीके से इसको फंसा देना इस तरीके से, ताकि जो हमारा रेचिट है वो बाहर फिर से ना आ जाए। इसको फंसाने के बाद में इसमें लगाएंगे पाना, पाना से कंप्लीट जो इसको टाइट कर लेंगे। तो क्रैंक वाले बोल्ट को कंप्लीट टाइट करते हैं, उसके बाद आप लोगों को बताते हैं इसको मैंने कैसे टाइट किया है। तो ये बोल्ट को कंप्लीट टाइट करते हैं। तो यहाँ से हमारा बोल्ट कंप्लीट टाइट हो चुका है। पाना देखो कैसे फंसाया है, ये देखो प्लग पाना यहाँ पे फंसाया है, इस वाले ये वाले खांचे से यहाँ पे, ये देखो ये प्लग पाना है, और इसको यहाँ पे फंसाया था, इस जगह से खोला था ऐसे, इस तरीके से लगा के खोला था, और नीचे के साइड से लगा के टाइट किया है ऐसे। तो इसी तरीके से सेम आप लोगों को टाइट कर लेना, खोल लेना। इसके बाद ये हमारा क्रैंक वाला बोल्ट होगा कंप्लीट टाइट। अब इसका क्लच कवर बचता है, क्लच कवर लगाते हैं, एयर फिल्टर लगाते हैं। तो और बाइक को यहाँ पे इंजन को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। अब तो यहाँ पे हमारा क्लच कवर कंप्लीट लग चुका है, देखो क्लच कवर के सारे बोल्ट हो गए टाइट। इसका एयर फिल्टर लगा दिया है, तो एयर फिल्टर लग गया। ये पाइप वगैरह जितना भी था हमने सामान खोला था सब कुछ हमने फिटिंग कर दी है पूरा, ऑलमोस्ट पूरी जो हमारा इंजन कंप्लीट हो चुका है। अब बाइक यहाँ पे खड़ी हुई है, ये स्कूटी है, तो स्कूटी में इंजन को करते हैं फिटिंग, फटाफट से फिटिंग करते हैं। उसके बाद आप लोगों को बाइक स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो इंजन को हम इसके जो बॉडी है इंजन चेचिस में फटाफट से फिटिंग करते हैं। तो चलो फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद बाइक स्टार्ट करते हैं। तो चेचिस और इंजन मेरा दोनों फिटिंग हो चुका है, ये देखो पूरी बाइक फिटिंग कर लिया है, इंजन और चेचिस फिटिंग कर लिया। बॉडी पार्ट्स हम बाद में फिटिंग करेंगे। यहाँ का सारा सामान हमने लगा दिया, जितना खोला था पाइप वगैरह, जो हमारे स्लाइड वगैरह जो भी खोला था, चोक वगैरह सब कुछ फिटिंग कर लिया, ब्रेक वगैरह सब कुछ फिटिंग कर लिया, एक्सल भी टाइट कर दिया, सॉकर भी लगा दिया। अब बाइक को फाइनली स्टार्ट करके आप लोगों को साउंड सुनाता हूँ। साउंड सुनाने से पहले आप लोगों ने पहले वाला साउंड सुना होगा कैसा था, और आपका साउंड सुनना। तो आप लोगों ने इसकी आवाज़ सुन लिया, आवाज़ जरा से भी नहीं इंजन में। पहले क्या थे, बहुत ज़्यादा आवाज़ करती थी और बहुत खड़खड़ खड़खड़ इंजन में था, तो वो सारे हमने बंद कर दिया है। और तो चलो इसकी बॉडी पार्ट से जो वो फिटिंग करते हैं, कंप्लीट करते हैं पहले स्कूटी को, उसके बाद आप लोगों को एक बार वापस से चालू करके दिखाते हैं। तो बॉडी पार्ट्स हमारी कंप्लीट फिटिंग हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सारी जो बॉडी वगैरह थी जब हमने सारा फिटिंग कर दिया है, और अब हमारी जो स्कूटी वो चलाने लायक भी हो गई है। तो अब फाइनली हम बाइक को स्टार्ट करके आप लोगों को एक बार इसका साउंड सुना देते हैं। बहुत बढ़िया साउंड हो गया है। तो इंजन का साउंड तो बहुत बढ़िया हो चुका है, आप लोगों को शायद मोबाइल में ना सुनाई दे रहा हो, बट यहाँ पे बहुत बढ़िया आवाज़ है, जैसे हमारी होनी चाहिए साउंड वैसा हो गया है। तो अब वीडियो को करते हैं एंड, वीडियो बहुत लंबी हो रही है, तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि इसी तरीके की मैं नई नई वीडियो लाता रहूँ। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।